बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वालों तैयारी पकड़ लो, मानसून बारिशों का सिलसिला पहुंच गया। गरज चमक के तूफ़ान दाखिल। आज रात से आने वाले 48 घंटों तक मुसलसल बारिशों आंधी की बड़ी पेशंगोई। इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहर का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, पाकिस्तान वालों तैयारी पकड़ लो, मानसून बारिशों का सिलसिला पहुंच गया। गरज चमक के तूफ़ान दाखिल। आज रात से आने वाले 48 घंटों तक मुसलसल बारिशों आंधी की पेशंगोई। इस रिपोर्ट पर एक नज़र डालते हैं। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल के मुताबिक इस वक्त मानसून हवाएं पूरी शिद्दत के साथ जनूबी वस्ती इलाकों में दाखिल हो रही हैं। शदीद गरज चमक के तूफ़ानों ने जनूबी मशरकी वस्ती साहिली इलाकों को लपेट में ले लिया है। थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, बदीन, मिट्टी में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। आने वाले घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, जामशोरो, सांगड़, खिपरो, ठट्टा, नवाबशाह, दादू में बारिश का इम्कान। बाकी शुमाली मशरकी बलूचिस्तान, बालई मशरकी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिश का इम्कान। आज रात से आने वाले 48 घंटों के दौरान थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, मिट्टी, बदीन, छाछरो, चेलार, डिपिलो, डाली, खिपरो, सांगड़, मीरपुर खास, टिगड़ी, टंडो मोहम्मद खान, टंडो आदम, हैदराबाद, जामशोरो, मटियारी, ठट्टा, नूरियाबाद, खीरथर, कराची, सक्खर, लारकाना में बारिश का इम्कान। ताम बालई शुमाली वस्ती पंजाब में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, लाहौर, गुजरात, सियालकोट, अटक, चकवाल, तलंगांग, कलरसीदान, सरगोदा, गुजरांवाला, जेलम, मुरीद के, नारोवाल, फैसलाबाद, मियांवाली, डीजी खान, बखर, लिया, कोट अद्दू, कोहे सुलेमान, भावलपुर में भी बारिश का इम्कान। जबकि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, कोहाट, हरीपुर, हंगू, सोवात, चित्राल, एबटाबाद, दीर, डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत। जबकि शुमाली मशरकी बलूचिस्तान में बारखान, हरनई, लोरालाई, खुजदा, लसबेला में बारिश का इम्कान। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश हो सकती है। मज़ीद अपने इलाके का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।